एक घने जंगल में हाथी और मोर रहते थे। हाथी विशाल और शक्तिशाली था, जबकि मोर सुंदर और नृत्य में निपुण था। एक दिन जंगल में तेज बारिश हुई, जिससे कई जानवर परेशान हो गए। हाथी ने देखा कि मोर भीग रहा है, तो उसने अपनी बड़ी छतरी जैसी सूंड से मोर को ढोंक लिया। मोर बहुत खुश हुआ और बोला, तुम सच में बहुत अच्छे हो। धीरे धीरे उनकी दोस्ती गहरी हो गई। हाथी हर दिन मोर को अपने ऊपर बैठाकर जंगल घुमाता और मोर अपने नृत्य से हाथी को आनंदित करता। जंगल के अन्य जानवर भी उनकी दोस्ती की मिसाल देने लगे। वे एक दूसरे की खूबियों का सम्मान करते और कमजोरियों को कभी मजाक नहीं बनाते। एक दिन शेर ने मोर को पकड़ने की कोशिश की, तो हाथी ने शेर को भगाकर मोर की रक्षा की। तब से मोर ने वादा किया कि वह हाथी का साथ कभी नहीं छोड़ेगा। इस तरह हाथी और मोर की सच्ची दोस्ती हमें यह सिखाती है कि सच्चा मित्र वही होता है जो हर परिस्थिति में साथ निभाए, चाहे वह छोटा हो या बड़ा।